Good afternoon, everyone. Please sit down. How are you? I am. Yes. Today is my topic is sauces. One is vegetable sauce, second is vegetable sauce, third is hollandaise sauce, okay, fourth is espagnol sauce, and fifth is tomato sauce. ये हमारे five basic sauces हैं, जो head होता है अपने ही अंदर, ठीक है? Sauces को दो categories में divide किया है. One is derivative sauce and another one is non-derivative sauce. Sauces are classified into two categories. Derivative sauces also called mother sauces. First is vegetable sauce, second vegetable sauce, third espagnol sauce. इसका pronunciation है espagnol. बोलो espagnol sauce. ठीक है? Then third is hollandaise. Hollandaise नहीं hollandaise. बोलो hollandaise. Then tomato sauce. Now we will see non-derivative sauces. Non-derivative sauces मतलब जिसका कोई derivation नहीं है, जिसमें हम कुछ भी ingredient डालके, different ingredient डालके कोई sauce नहीं बना सकते हैं. That is called non-derivative sauces. इसमें first है ketchup, second is soya sauce. समझ में आया? जो caramel color होता है ना, caramel color देखा है, एकदम dark brown color का होता है, तो वो हमारे soya sauce का color है. अगर मैं उसमें कितना भी white add करूँ ना, तो भी वो dark ही लगेगा. क्यों? क्योंकि वो non-derivative है, उसमें कोई भी चीज मैं mix नहीं कर सकती हूँ. समझ में आया? इसी it will also come under non-derivative sauce. Now ये हमारा classification of sauces है. हम लोगों ने two classification देखा, one derivative sauces का and second non-derivative sauces का. Derivative sauces वो होते हैं जिसमें हम लोग कोई भी दूसरा ingredient डालके उसको दूसरा sauce बना सकते हैं. Like one first one was a vegetable sauce जिसमें अगर मैंने mustard add कर दिया तो वो क्या बन जाएगा? Mustard sauce. समझ में आया? अगर मैंने उसमें cheese add कर दी तो वो cheese sauce बन जाएगा. तो ऐसे हम उसको derivate कर सकते हैं. अब हम लोग देखेंगे कि sauce बनाने के लिए हमको कौन-कौन से ingredients हैं जो सबसे important हैं, जिसके बिना हम sauce नहीं बना सकते हैं. Write down the composition of sauces. तीन भाग में इसको divide किया है. First is liquid, second thickening agent and third seasoning agent. समझ में आया? First is liquid, second is thickening agent and the third is seasoning and flavoring ingredient. कोई मुझे बताएगा seasoning ingredient कौन-कौन से होते हैं? Very good. Salt and pepper. And flavoring ingredients? Very good. Herbs हमारा flavoring ingredient होगा, जिससे उसमें flavor आता है, उसको हम flavoring ingredients बोलते हैं. Like herbs हो गया, essence. Essence will also come under flavoring ingredient. हमने जो भी essence डाल दिया, वो उसका flavor आ जाता है. For example आएगा, है ना? Vanilla flavor डाल दिया, तो वो vanilla बन जाएगा. तो लिखा, it is a mixture of flour and butter. Roux is cooked to various degrees. मतलब ये white roux होता है, समझ में आया? Blonde roux होता है and brown roux होता है. Roux को भी तीन भाग में divide किया है. First is white roux, जो butter and flour mixture है, then blonde roux and then brown roux. समझ में आया? अब हम एक-एक करके एक-एक roux के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि roux base ingredient है three sauces का. कौन-कौन से? Bechamel sauce, vellute sauce and espagnol sauce. ये तीनों एक-एक, like first is white roux, then blonde roux, then brown roux. Now we will see white roux. What is white roux? White roux is a mixture of flour and butter. Equal quantity. अगर 40 ग्राम मैंने butter लिया है, तो 40 ग्राम मेरा flour होगा. Equal quantity में होगा. But जो cooking degrees होगी, like यहाँ पे मैं सिर्फ white करने तक, like मैंने कैसे हम लोग roux बनाते हैं, guys? See, मैंने सबसे पहले
अपना कंटेनर लिया, कुकिंग कंटेनर, उसमें बटर डाला, बटर जस्ट मेल्ट होता है तो मैं उसमें फ्लावर डाल देती हूँ, ठीक है। उसको मैं बटर को बिल्कुल भी ब्राउन नहीं होने दे रही हूँ, फ्लावर के साथ में ब्राउन मतलब थोड़ा सा लाइट ब्राउन कलर, ब्राउन मतलब थोड़ा सा लाइट ब्राउन कलर। अच्छा, क्यों वो इम्पोर्टेंस रखता है, राइट डाउन द इम्पोर्टेंस ऑफ बेसिक मदर सॉसेस। एक स्टेक बनाया है, व्हाट मीट स्टेक बनाया है या चिकन स्टेक मैंने बनाया है। स्टेक नॉर्मली कैसे बनता है, उसको सिर्फ बटर डाला, टॉस किया सॉल्ट एंड पेपर से, उसको स्प्रिंकल करके सीजनिंग करके ये हमारा प्लेन स्टेक बना। वेरी गुड, इट विल कम अंडर नॉन डेरिवेटिव सॉस। समझ में आया किसको हमने डेरिवेटिव बोला, किसको नॉन डेरिवेटिव, समझा। जिसमें हम कोई भी इंग्रेडिएंट डाल के बना सकते हैं दैट विल कॉल डेरिवेटिव सॉसेस, और जिसमें हम कोई इंग्रेडिएंट मिक्स नहीं कर सकते हैं इट विल कम अंडर नॉन डेरिवेटिव सॉसेस। तो हम लोगों ने यहाँ पे इम्पोर्टेंस भी देखे आज की, कौन से इम्पोर्टेंस होंगे हमारे सॉसेस के, कि हम लोग क्यों सॉस ऐड करते हैं, समझ में आया। तो सबसे पहले हमने देखा कि वो इनहांस फ्लेवर इनहांस करता है, देन सम सॉसेस हेल्प इन डाइजेशन ऑल्सो, जैसे मिंट सॉस हो गया हमारे, और भी बहुत सारे सॉस है, मस्टर्ड सॉस हो गया, ये सारे सॉसेस क्या करते हैं हमारे डाइजेशन के लिए हेल्प करते हैं। देन इट गिव्स मॉइस्टनेस टू द फूड, हम लोगों ने थर्ड देखा कि वो मॉइस्टनेस देते हैं हमारे फूड को, देन एंड कलर टू द फूड, हमको कलर मिलता है सॉस के साथ, देन सर्व एज एन अकम्पनीमेंट। सबसे इम्पोर्टेंट है हमारे आज जो भी हमारी कॉन्टिनेंटल कुकिंग होती है, जितनी भी कॉन्टिनेंटल कुकिंग होती है उसके साथ हमने अकम्पनीमेंट सर्व करते ही है, हमें करना ही है, नहीं तो गेस्ट कैसे खाएगा, है ना। वो एकदम ड्राई खाना खाते हैं, वो इंडियन खाने के जैसे तरी चाहिए उनको, रसा चाहिए, वो लोगों का खाना ऐसा नहीं होता है। दे ओनली ईट द मेन कोर्स विद ओनली सॉस, वो सिर्फ सॉस के साथ ही अपना मेन कोर्स खाते हैं।